बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आज हम चैप्टर नंबर 3 क्लास 9 उसका पेज नंबर 46 और 47 इसको डिस्कस करेंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है नेचर ऑफ बॉन्डिंग एंड प्रॉपर्टीज, यानी प्रॉपर्टी ऑफ द आयनिक कंपाउंड पढ़ेंगे कि जब आयनिक बॉन्ड बनते हैं तो उसके नतीजे में आयनिक कंपाउंड की हम प्रॉपर्टी पढ़ेंगे। ठीक है कि आयनिक कंपाउंड की प्रॉपर्टीज क्या होती हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने हेडिंग दी है स्ट्रक्चर एंड बॉन्डिंग, क्योंकि आपकी बुक में इन हेडिंग के अलावा लिखा हुआ है। मैंने हेडिंग इसलिए बना दी है ताकि आपको याद करना आसान हो जाए। तो सबसे पहले स्ट्रक्चर एंड बॉन्डिंग को डिस्कस करते हैं कि ये क्या है। इन आयनिक कंपाउंड the oppositely charged ions are held together by strong electrostatic force of attraction in the form of crystal lattice। आपने NaCl की जब स्ट्रक्चर देखते हैं तो आप देखते हैं कि ये क्यूबिक फॉर्म में होती है। इसमें पॉजिटिव आयन नेगेटिव आयन के साथ अट्रैक्ट कर रहे होते हैं, यानी कि सोडियम जो है वो क्लोरीन एटम के साथ जो अट्रैक्ट कर रहे होते हैं। इसी तरह बहुत सारे क्लोरीन एटम जो है सोडियम के साथ अट्रैक्ट कर रहे होते हैं, तो जिसकी वजह से इनके अंदर एक फोर्स पैदा हो जाती है जिसको हम कहते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। कौन सी फोर्स? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। और इसी वजह से ये इन द फॉर्म ऑफ अ क्रिस्टल की शक्ल इख्तियार करते हैं। तो यहाँ पे आप इसको क्यूबिक शक्ल देख रहे हैं इसकी NaCl की। तो जब क्यूबिक शक्ल आप देखते हैं तो इसको आप जिस तरफ मर्जी से देख लें, इसकी आपको साइडें हर तरफ से बराबर नजर आती हैं। हम इसको कहते हैं 3D शक्ल, जो 3D फॉर्म होती है इनके। तो इसकी हर तरफ से आप जैसे भी इस हर तरफ एंगल से देखें आपको जो बराबर शक्ल में नजर आती हैं। तो अब सेकंड जो इसका पॉइंट है, सिंस आयंस आर स्फेरिकल, इसके जो आयंस होते हैं NaCl के ये स्फेरिकल राउंडेड होते हैं एंड पॉजिटिव चार्ज, और इनका पॉजिटिव चार्ज होता है क्योंकि सोडियम के पॉजिटिव चार्ज और क्लोरीन के ऊपर नेगेटिव चार्ज। दे कैन सराउंड ईच अदर फॉर्म में ऑल साइड, और हर तरफ से एक दूसरे के साथ घिरे हुए होते हैं। यानी कि सोडियम को क्लोरीन आयन ने घेरा होता है और क्लोरीन को सोडियम ने अच्छी तरीके से घेरा हुआ होता है। तो इन आयनिक कंपाउंड इन आयनिक बॉन्ड्स आर नॉन डायरेक्शन, इनकी कोई डायरेक्शन नहीं होती। आयनिक्स बॉन्ड की ये नॉन डायरेक्शन होती है, कोई सिमत नहीं होती ये कह लें। लेकिन जब हमने कोवेलेंट कंपाउंड पढ़ा था तो उसमें शेयरिंग इलेक्ट्रॉन थे तो इसकी एक डायरेक्शन नजर आ रही थी, लेकिन इनकी डायरेक्शन नहीं होती। तो दिस मैनेज अरेंजमेंट ऑफ आयन इज कॉल्ड क्रिस्टल लैटिक। इसी को हम अरेंजमेंट जो आयन किस तरह की अरेंजमेंट है इसको हम कहते हैं क्रिस्टल लैटिक्स। तो अब हम फिजिकल प्रॉपर्टी पढ़ेंगे कि इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या है। सिंस द आयंस आर रिजिड इन द आयनिक कंपाउंड, such compounds therefore exist in the form of very stable solid with significant high melting point। जिसमें इसका कहने का मकसद यह है कि सोडियम और क्लोरीन आयन इस तरह आपस में मैनेजमेंट इनकी होती है कि ये एक स्टेबल सॉलिड स्ट्रक्चर इख्तियार कर जाते हैं, और इस स्टेबल सॉलिड स्ट्रक्चर की वजह से इनका जो हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है। तो इन एन एक्सटर्नल फोर्स इज अप्लाइड टू द क्रिस्टल लैटिक, इट ब्रेक इजीली। जब इसके ऊपर किसी किस्म की फोर्स हम लगाते हैं तो ये आसानी से ब्रेक हो जाते हैं। जैसे हम जो हमारे पास पत्थर हो इसका NaCl का, तो जैसे हम उसको थोड़े के साथ थोड़ा सा टच करेंगे, तोड़ेंगे, तो ये क्या होगा, ब्रेकेज हो जाएगा। तो दिस प्रॉपर्टी शो दैट आयनिक सॉलिड आर हाईली ब्रिटल, और ये शो करता है कि ये हाईली ब्रिटल होता है। ये ब्रिटल से मुराद ये समझे कि जैसे हमारे पास शीशे का ग्लास और हम उसको फर्श के ऊपर गिरा दें वो टुकड़े टुकड़े हो जाता है, तो ऐसे ही ये पत्थर जो है हमारे पास NaCl का, अगर हम उसको फर्श पे गिराएं तो वो भी टुकड़े टुकड़े होता है। तो अब नेक्स्ट देखते हैं हम इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी। इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी क्या है, हम इसके बारे में पहले पढ़ चुके हैं कि जब नमक जो है सॉलिड हालत में होता है तो इसमें से बिजली नहीं गुजर सकती। क्यों? इसके अंदर फ्री आयन मौजूद नहीं होते उस वक्त। लेकिन जब इसको हम मोल्टन हालत के अंदर ले आए, यानी पिघला लें, या इसके अंदर एक्वा सोल्यूशन के अंदर इसको हल कर लें, तो फिर इसके अंदर फ्री आयन हो जाते हैं जिससे इसमें से बिजली आसानी से गुजर सकती है। तो अब देखते हैं यहाँ पे, इन दी सॉलिड फॉर्म आयनिक कंपाउंड डू नॉट कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी बिकॉज, वजह क्या बनती है, इन द आयंस आर टाइटली हेल्ड एंड कंडक्ट मूव। जो आयंस होते हैं वो टाइटली बॉन्डेड होते हैं और मूव नहीं कर पाते इन मोल्टन स्टेट। अब पिघली हालत में क्या होता है, द आयंस आर गेट फ्री एंड स्टार्ट कंडक्टिंग इलेक्ट्रिसिटी, आसानी से बिजली गुजर सकती है इनमें से। इन आयनिक कंपाउंड्स in aqueous solution also conduct electricity because the free ions can now move towards their respective electrode। हमने बैटरी के जब देखते हैं बैटरी
हमारे घरों में भी अक्सर वजूद होती है। तो बैटरी में क्या होता है, अतराफ में जो है इलेक्ट्रोड लगे होते हैं। तो जब इलेक्ट्रोलाइसिस हम पढ़ेंगे तो वहां पे मजीद इसको डिस्कस करेंगे कि कैसे जो है आयन जो है मूव करते हैं। तो सोलिबिलिटी इन द वाटर एंड हाइब्रिडेशन, तो आपने एक पढ़ा हुआ है कि जब पोलर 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 में हल होते हैं और नॉन पोलर में हल होते हैं। तो यही हाल यहाँ पे है कि ये आयनिक्स जो कंपाउंड होते हैं ये पोलर हालत में होते हैं और जाहिर बात इन्होंने पोलर में ही हल होना होता है। तो सोलिबिलिटी इन वाटर के अगर इसको पानी के अंदर हल करेंगे तो ये आसानी से पानी में हल हो जाता है नमक। तो आयनिक सॉलिड्स आर जनरली सॉल्युबल इन वाटर। यहाँ पर देखें NaCl को जब वाटर के अंदर हल किया है तो सोडियम आयन और क्लोरीन आयन जो है ये बन जाते हैं। तो सेकेंडली वाटर not only break the electrostatic force of attraction but also hydrated the resulting free ions। जब इसको पानी के अंदर हल किया जाता है तो पानी क्या करता है, इसकी इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स अट्रैक्शन को तोड़ देता है और आयन जो होते हैं उनको भी फ्री कर देते हैं। इन द प्रोसेस ऑफ हाइड्रेशन वाटर मॉलिक्यूल साउंड एंड इंटरेक्ट विद द आयंस ऑफ और मॉलिक्यूल। और इस अमल में क्या होता है कि जो वाटर के मॉलिक्यूल होते हैं, जो नमक के जो एटम्स होते हैं उनके गिर्द जो है उसको सराउंड कर लेता है और उसके साथ जो है मिक्सिंग हो जाती है, इसकी इंटरेक्ट होता है, उसके साथ अट्रैक्शन बना लेता है। तो अब लास्ट पॉइंट है केमिकल रिएक्टिविटी इन द एक्वस सॉल्यूशन, के इसकी रिएक्टिविटी कैसी होती है। आयनिक कंपाउंड जनरली रिएक्ट इन द एक्वस सॉल्यूशन, ये एक्वस सॉल्यूशन के अंदर भी रिएक्ट कर जाता है। ये यहाँ पे एक्वस सॉल्यूशन की यहाँ पे एक मिसाल दी जा सकती है। और सेकंड जो कहता है कि व्हेन वी मिक्स टू सॉल्यूशन ऑफ आयनिक कंपाउंड्स the positive ion of one compound may react with the negative ion of the other to form a new compound। कि जब दो आयनिक कंपाउंड्स को आपस में मिक्स किया जाता है तो फिर क्या होता है कि एक का पॉजिटिव दूसरे के नेगेटिव के साथ अटैच होता है। इस तरह पहले का नेगेटिव फिर दूसरे के साथ अटैच रिएक्ट करके एक नया जो है वो कंपाउंड बना देते हैं। तो ये है केमिकल रिएक्टिविटी इन द एक्वस सॉल्यूशन। ले जी, अब हमने इस जो लेक्चर है उसके अंदर क्या क्या चीजें डिस्कस की हैं उसको दोबारा रिवील कर देते हैं। तो सबसे पहले हमने देखे है स्ट्रक्चर एंड बॉन्डिंग, इसमें स्ट्रक्चर और बॉन्डिंग कैसी होती है कंपाउंड के अंदर। फिर हम देखा है फिजिकल प्रॉपर्टी कैसी है इसके अंदर, और फिर इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी, ठीक है, इसको डिस्कस किया। और सॉल्युबिलिटी इन वाटर एंड हाइड्रेशन, और इस तरह केमिकल रिएक्टिविटी इन एक्वस सॉल्यूशन के बारे में पढ़ा। तो ये था जी आज का लेक्चर। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में जो कि पेज नंबर 48 पे है उसको दोबारा डिस्कस करेंगे और वो भी इसी का हिस्सा है। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।